इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके HTCL टीवी के अंदर जो नॉर्मल टीवी रहता है हमारा, इसमें अगर साउंड नहीं आ रहे हैं तो हमें यहाँ पर क्या करना है। देखिए, सबसे पहले तो आप चेक कर लीजिएगा वॉल्यूम अप डाउन करके कि आपका यहाँ पर कम ज़्यादा तो नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर वॉल्यूम अप डाउन करके देख लीजिए, इन बटनों से होता है। ऐसा भी होता है कि कभी कभी हम म्यूट लगा देते हैं इस वाले बटन से क्लिक करके। तो चेक कर लीजिएगा यहाँ पर म्यूट का बटन तो नहीं आ रहा। अगर नहीं आ रहा है तो ठीक है, ओके है, और वॉल्यूम इसके बढ़ा लीजिएगा अपने हिसाब से। उसके बाद यहाँ पर आप साउंड पर जाइएगा, ठीक है। नॉर्मली यहाँ पर हम साउंड पर टिक कर देते हैं। साउंड पर टिक करने के बाद यहाँ पर म्यूज़िक हमारा लगा हुआ है, ये भी आपको लगा रहने देना है इस तरीके से। आप सारी सेटिंग्स यहाँ पर बैलेंस देख सकते हैं, साउंड, म्यूज़िक, बैलेंस, PCM, सराउंडेड साउंड और EQ, ये सब आपको नॉर्मल इसी तरीके से रहने देना है जैसे कि मेरा यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। अगर मान के चलिए फिर भी आपका यहाँ पर प्रॉब्लम सही नहीं हो पा रही है, ठीक है, तो आप अपनी टीवी को एक दफ़े बंद करके खोल लीजिए, ठीक है। ये भी हो सकता है कि इसकी वजह से भी हो सकता है कभी कभी। तो और 10 मिनट का इंतज़ार करिएगा, उसके बाद यहाँ पर लगा लीजिएगा। अगर HDMI का यूज़ करें तो HDMI पोर्ट भी सही लगा रहना चाहिए, ये भी चीज़ चेक कर लीजिएगा। तो इस तरीके से आप अपने साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।